छत्रपती संभाजीनगरात वाहतूक पोलीस कर्तव्यावर असताना एका लक्झरी कार चालक सायरन वाजवत जात होता। पोलिसांनी गाडी अडवली असता त्या व्यक्तीने पोलिसांना शिवी दिली। पोलिसांनी त्याला कार बाजूला घेऊन विचारपूस केली, मात्र आरोपीने पोलिसांसोबत हुज्जत घातली। त्यानंतर पोलिसांनी आरोपीवर गुन्हा दाखल केला। आपण पाहतात महाराष्ट्राची बातमी, महाराष्ट्र मार्शल टाइम्स पुणे। डायरेक्ट शिव्या देत आहे, इथं तो माणूस आहे समजा क्या हे मारा बाबा, माराची काय भाषा करतोय तू? नीट बोल आणि ड्यूटी नीट कर। कोण? रिकॉर्डिंग ना मेरे को फर्क नहीं पड़ता। एक मिनट बात करो तुम। एक चलो चलो साइड में हॅलो सर, डायरेक्ट भाषा करतोय, मारतो मन लागला सर। डायरेक्ट मारामारीची गोष्ट करतोय। तू साहेबांना सुद्धा बोलला रे, त्यांना बोलला नाही आणि माझ्या नादी लागू नको। तुला सांगतो तू बोलला नाही, सांगतोय तू इकडे ये म्हणजे डायरेक्ट बोलला। मग तो काय म्हणला, मला खाली होता। अरे साहेबाला बोललो तू, साहेबाचं अरे काय बाता करतो, असं नाही बोलायचं। म्हणजे गप्पा बाई अरे काय माणूस आहे हा बाबा? तू साहेबाला सुद्धा बोल राहिला। मेरी आज की रिकॉर्ड निकाली ना, मैं 8 दिन की रिकॉर्डिंग निकालू, पेपर में छापूंगा। जा छाप दे रे बाबा, छाप जा। बात करो, हेलो हेलो। अरे ये क्या नाम है इसका, जनवाल DK जनवाल या जसवाल जो भी है, वहाँ पे लेफ्ट का साइड ओपन रहता, सामने खड़े हुआ है वो 200-500 लेने के चक्कर में उधर ट्रैफिक जाम हो रहा है, वो दिख नहीं रहा उसको। मैं इधर हॉर्न और उधर बजा रहा तो मेरे को आके दिखाना कि ये क्या नाम है इसका, जादव। ये आके बोलता मेरे को गाड़ी से नीचे उतर। मतलब तुम लोग मेरे से आड़ी चढ़ी बात करेंगे, पुलिस वाले तो क्या मेरे बाप हो गए या भगवान हो गए? मतलब पब्लिक के टैक्स से पगार बट्टी और उनको टाइटा मारेंगे। फिर मैं मीडिया बुला के मैं पंचनामा कर देता दुनिया पे। ये मेरी रिकॉर्डिंग कर रहा, 8 दिन के घूस लेने की पूरी रिकॉर्डिंग मैं छाप दूंगा पेपर में। बकरीवाल नाम है, क्या आपको करना है ना सब ये रिकॉर्डिंग कर रहा। लिटरली 8 दिन की रिकॉर्डिंग ऑलरेडी मेरे पास है। कौन 200 ले रहा, कौन 500 ले रहा। त्याला बोललो सुद्धा नाही आपण, काय बोलतोय तो बघा ना तुम्ही। क्या बोल स्टैंडिंग है ना, यूनिफॉर्म वी आर द राइट्स टू उतर उतर उतर। क्या बोल रहे? मैंने उतर बोला, मेरा प्रॉपर्टी तुम्हारा नहीं। मैं वही बोल रहा हूँ, गेट को बंद करने का बोलते मैंने बंद कर